हेलो गाइस, मैं हूं अमित और भाई साहब आज की जो वीडियो है उसमें होने वाला है बहुत बड़ा धमाका। गाइस धमाका कैसा? आज हम वो चीज करने वाले हैं जो कि ज्यादातर लोग सोचते तो हैं बट कर नहीं पाते हैं। सोचा मैंने भी नहीं था, लेकिन गाइस आज वो मौका मिल रहा है। गाइस आज मैं आपको सीधा सीधा बताऊं तो हम लोग जाने वाले हैं चार्टर प्लेन के अंदर, यानी कि प्राइवेट प्लेन के अंदर, प्राइवेट जेट के अंदर। तो भाई साहब हमने जो है प्राइवेट जेट बुक कर लिया है। हम लोग जा रहे हैं पुणे, पुणे से जाएंगे बॉम्बे इन प्राइवेट जेट और आपको दिखाएंगे कि जो प्राइवेट जेट होता है वो अंदर से कैसा दिखता है, वहां पर जाने के लिए क्या करना पड़ता है, जो नॉर्मल फ्लाइट होती है उसमें और प्राइवेट जेट की फ्लाइंग में क्या डिफरेंस होता है, क्या मजा आता है। गाइस सारी चीजें जो है वो आज देखने वाले हैं, तो फटाफट शुरू करते हैं। आप सब लोग इस वीडियो के लिए लाइक का बटन जरूर से दबा देना। गाइस आज की इस वीडियो के ऊपर भाई साहब देखो, सुन लो, ठीक है भाई, दिल से बात कह रहा हूं। आज के वीडियो के ऊपर भाई साहब बनते हैं 1.5 मिलियन लाइक्स, यानी कि 15 लाख लाइक्स का टारगेट है। जल्दी से ठोक दो। अगर आप 1.5 मिलियन लाइक्स करोगे तो आप जैसा कहोगे आगे करने के लिए, इससे भी और बड़ी बड़ी चीजें, तो वो भी कटा लेंगे। फटाफट शुरू करते हो। जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया भाई जल्दी से कर लीजिए। गाइस हमारी फ्लाइट पुणे से उड़ेगी और बॉम्बे लैंड करेगी, तो इसके लिए अब हमें पुणे जाना पड़ेगा। तो हम लोग भी गाइस निकलते और आपसे मिलेंगे पुणे में। फ्लाइट जो है वो रात के टाइम की होने वाली है, तो फटाफट से अब चलते हैं पुणे। तो गाइस हमको यहाँ पर बोर्डिंग पास मिल चुका है, आप लोग देख सकते हो। ये तो मेरा है और ये हैंड रिटन बोर्डिंग पास है। देखो हम फिलहाल एयरपोर्ट के बाहर पहुँच चुके हैं और अभी जो है फ्लाइट को आने में लगभग 15 मिनट हैं, तो उसके बाद में अपन चलेंगे। ये जो VIP लॉन्च है और यहाँ पर आप देख सकते हो क्या मस्त माहौल है। आ जाओ। ये जो पूरी जगह है ये सिर्फ इसीलिए है ताकि यहाँ आराम से आकर के कोई बैठ सके और जो भी प्राइवेट प्लेन में जा रहा है या ट्रैवल कर रहा है वो आराम से टेंशन फ्री हो ये सब कुछ दिमाग से निकाल के यहाँ पर आ सके। यार एकदम VIP एकदम जो है ज़बरदस्त वाली जगह। जो लॉन्च है वो बहुत ही आलीशान बना हुआ है। एक बार चारों तरफ दिखाना भाई, ऊपर भी मस्त, इधर पे बड़ा सा TV लगा हुआ है। और गाइस थोड़े से टाइम के लिए तो कम से कम वो हम जो है अमीर वाली फील ले सकते हैं। गाइस ये जो सीन है, जो नज़ारा है, ये एक्चुअली में बॉम्बे एयरपोर्ट का है। हम पुणे में जो है एक्चुअली में थोड़ा सा लेट हो गए थे और उस टाइम इतना मौका नहीं मिला आपको ये सब दिखाने का, तो हम जो है सीधा सिक्योरिटी चेक इन करके प्लेन में आ गए थे। लेकिन यहाँ पर आप लोग देख सकते हो नज़ारा ज़बरदस्त। यहाँ पर सिक्योरिटी चेक इन होने वाला है फिलहाल आगे, तो अभी कैमरा बंद कर रहे हैं। यहाँ पर हमारे लिए गाड़ी खड़ी है पर हम गाड़ी से नहीं जाएंगे। तो गाइस फिलहाल हम पहुंचने वाले प्लेन के पास में। वहां पर आप लोग देखो ये जो है ये वाला, तो गाइस यहाँ पर जो प्लेन है वो हमारा खड़ा हुआ है। ये जो है प्राइवेट प्लेन है, इधर पे जो है पब्लिक है, लेकिन यहाँ पर जो है ये प्राइवेट प्लेन है जो कि
सिर्फ हमारे लिए खड़ा, और अब हम जो है इसके अंदर एंटर करने वाले हैं फिलहाल। Yeah, know I'm sturdy like a Millie Rocket. Skin clear, still look young, Andy Miller Nuggets. Money in my pocket, don't call me a money pocket. Engine get to rocket, it sound like a thunder rocket. Yeah, I still love my baby even when it's toxic. Crazy like she Britney, but no, she don't shade the nugget. Russell Wilson way I get low and stay in the pocket. I get paid and do my dance like a touchdown. Yeah, I can't do no time, don't leave that gun around. In my teens we were acting up and running around. Now we're grown, still get to it if it's necessary. On the ground from January to January. Never met nobody who retired when they were young. So I guess I gotta get it to the cemetery. Getting paid just for rapping is fun. I lit up around the month of February. फिलहाल हम प्लेन के अंदर एंटर करने वाले हैं। और गाइस हम लोग आ चुके हैं प्राइवेट जेट के अंदर। जेट तो नहीं है गाइस, प्लेन है, और यहाँ पर बहुत सारी सीट्स हैं। मैं तो यहीं बैठ जाता हूँ। लाइटिंग नहीं थी लेकिन फ्लैश की रोशनी में। और गाइस सोचो हम प्लेन के अंदर आ चुके हैं और बहुत कम स्पेस है जो बड़े वाले प्लेन होते हैं उसके कंपैरिजन में। यहाँ पे अभी तो जो है लाइट्स वगैरह ऑफ है, यहाँ पर कुछ भी नहीं जल रहा है, लेकिन गाइस जो फील है अंदर आती, अरे वाह यार, मस्त वाली चीज़ है, मस्त वाली। गाइस फिलहाल हम प्लेन के अंदर आ चुके हैं और अभी जा कर के हम कैमरा जो है वो यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये जो है प्राइवेट एरिया, प्राइवेट जगह है, प्राइवेट प्लेन है। अभी जो प्लेन है वो स्टार्ट नहीं हुआ है, अभी प्लेन जो है पीछे जा रहा है, आई थिंक बैटरी पावर से चल रहा है। अभी जो है प्लेन वहाँ पर स्टार्ट हो रहा है, जो प्रोपेलर है वो घूम रहा है, आवाज़ बढ़ेगी अब। और मुझे नहीं पता, अभी तो आवाज़ एकदम क्लियर आ रही होगी, लेकिन थोड़ी देर बाद में जो आवाज़ है गाइस वो भी उतनी क्लियर नहीं रहेगी। आवाज़ बढ़ रही है, आवाज़ बढ़ रही है। ओहो, और गाइस यहाँ पर सीट बेल्ट है तो बांध लेते हैं भाई, सब लोग सीट बेल्ट बांध लो। इस प्लेन में सिर्फ एक ही दरवाज़ा है जिससे हम आए हैं, इस साइड से, और इस साइड में जो है कोई डोर, कोई दरवाज़ा, कुछ भी नहीं है। टोटल यहाँ पर 2 पायलट्स हैं और 6 हम लोग हैं। हाय हाय, मतलब यार हर किसी का सपना होता है कि एक बार चार्टर प्लेन के अंदर घूमते हैं, और फिलहाल मैं बैठा हूँ उस प्लेन के अंदर और ये सब लोग भी यहाँ पर जो है बैठे हैं। 6 लोग हैं फिलहाल। ओहो, और अब जो है किसी भी टाइम जो प्लेन है वो टेक ऑफ कर सकता है। लगभग 8 से 10 मिनट लगेगी इसको टेक ऑफ करने में। ओह वाओ, इतनी छोटी सी जगह है ना, क्योंकि प्लेन 6 लोगों के लिए है, तो ऐसा फील आता है जैसे हम गाड़ी के अंदर बैठे हों। वास्तव में ऐसा लग रहा है जैसे अपनी गाड़ी है। क्यों भाई, ऐसा लग रहा है भाई जैसे अपनी सफारी हो ना, सफारी में हम कहीं जा रहे हैं। और अभी तो रोडवे ही चल रहा है प्लेन, अब जो है स्पीड बढ़ चुकी है, रनवे की तरफ जा रहा है। और गाइस फिलहाल हम लोग शाम के टाइम आए थे, लेकिन जब तक हम बॉम्बे पहुंचेंगे तब तक मुझे लगता है कि रात हो जाएगी। बाहर भी काफ़ी अंधेरा हो चुका है। हमारी जो फ़्लाइट है पुणे से बॉम्बे जाएगी, तो जो प्लेन है उसका टाइमिंग था लगभग 7 बजे का, और जो फ़्लाइट है उसकी ड्यूरेशन लगभग यार 30-35 मिनट रहेगी टोटल। वैसे तो इतना दूर पहुंचने में मुश्किल से 10 से 15 मिनट लगते हैं। अब देखते हैं कितने टाइम में जो है टेक ऑफ होता है। और अभी यहाँ से मैं उठ तो नहीं सकता गाइस, क्योंकि उठूँगा तो सीट बेल्ट खोलनी पड़ेगी, जो कि अभी फ़िलहाल सेफ़ नहीं है। सेफ्टी से कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकते। अभी तो स्पीड नॉर्मल है, जैसे गाड़ी भागती है वैसे। ये रहा गाइस रनवे है, यहाँ पे रनवे है। अब जो है ये हवा में आने वाला है। रनवे जो है उसके ऊपर लाइटें लगी होती है बहुत लंबे से में, और बस अब जो है कुछ ही टाइम में प्लेन उड़ने वाला है हवा में। हम हवा में होंगे भाई साहब। फिलहाल अब जो प्लेन है वो बहुत तेज खींच रहा है। मैं आगे आ गया हूँ इसके, उससे बहुत तेज आगे जा रहा है, बहुत तेज जा रहा है। उत्तरी नहीं, अभी हवा में नहीं आया, अभी स्पीड पकड़ रहा है। आवाज़ सुनो भाई, इतना तेज आवाज़ आ रही है। आगे नहीं। गाइस हम लोग फिलहाल हवा में आ चुके हैं, उड़ चुके हैं प्राइवेट प्लेन में गाइस। ओहो, वो कानों में जो प्रेशर होता है ना, एकदम से जो डिफरेंस होता है, इसमें कुछ ज़्यादा नहीं हो रहा गाइस। जैसे ही प्लेन ऊपर गया है, नॉर्मल फ्लाइट में मुझे कभी भी नहीं होता। और देखो यहाँ से अब सिटी का जो व्यू है ना वो दिख रहा है मस्त वाला। तो ये जो प्लेन है ये बीचक्राफ्ट 200 है।
तो गाइस फिलहाल जो है मैं सीट चेंज करने वाला हूँ, वहाँ पर जाने वाला हूँ। मोहित इधर आजा भाई, आराम से। और गाइस यहाँ पर जो सीट है वो बहुत इजीली चेंज कर चुके हैं हम लोग, और मैं जो है सामने की तरफ आ गया हूँ फिलहाल। यहाँ से मुझे काफ़ी लंबा जो एरिया है वो दिख रहा है। और गाइस इस फ्लाइट में हमारे लिए खाना पीना भी है, जो कि अभी मैं लेता हूँ। मुझे पहले ही जो है खाने के लिए कहा था इन्होंने। तो गाइस यहाँ पर जो खाना है ये पहले ही हाथ कर रहे हैं, मैं आपको दिखा दूँ एक बार। एक सैंडविच है, एक नहीं गाइस, इसके अंदर 1.5 सैंडविच है। एक पूरा है और एक आधा सैंडविच है। मतलब टोटल ऐसे 2 बॉक्स है, तो 6 सैंडविच के पीसेस हो गए, सब लोग खा सकते हैं। 6 लोग हैं हम। अब यहाँ पर खाने के लिए भी स्पेशल जुगाड़ है। ये जो चीज़ है ना, इसको मैं रखता हूँ और देखना यहाँ से पकड़ा जाएगा, बाहर आएगा और ऐसे खींचेंगे। और गाइस यहाँ पर ये है भाई साहब प्राइवेट चार्टर प्लेन का मज़ा। और यहाँ पर अपना खाना आराम से रखो, आराम से मज़े से खाओ। इधर भी खुलता है, मतलब कुल मिला के सभी सीट्स के लिए। गाइस यहाँ पर पता है उन लोगों के पास में ये टेबल ही नहीं है खाने के लिए। गोद दी है ना भगवान ने। गाइस भगवान ने सभी को एक एक गोद दी है, वो इसीलिए दी है कि आज वो काम आए तुम लोगों के। हमारे पास टेबल है, तुम्हारे पास नहीं है। चलो चलो ले लो फटाफट से। कंट्रोल। गाइस हवा में 10 से 20 हज़ार फीट की ऊंचाई पर उड़ते हुए सैंडविच खाने का मज़ा जो है अलग ही है। तो भाई फिलहाल जो प्लेन है वो यहाँ पर लैंड करने वाला है, और हम लोग काफ़ी नीचे लेवल पर फिलहाल आ गए हैं। बॉम्बे पहुँच चुका है। अभी जो टाइम है वो हुआ है 7:42, और इसका मतलब है कि लगभग 10-20 लगभग 23-24 मिनट में जो प्लेन है वो पुणे से बॉम्बे पहुंच चुका। जहां पर बाय रोड जाने में लगभग 4 घंटे का टाइम लगता है, वहां पर सिर्फ 20 मिनट में जो है ये हमें पहुंचा चुका है। बट अभी लैंड नहीं हुए हम लोग, अभी बस लैंड करने ही वाले हैं थोड़ी बहुत देर में। अभी देखो आवाज़ आई ना, कट। ये आवाज़ जो है वो टायर की थी, जब टायर जो है वो निकला होगा उस चीज़ की थी। हिल रहा है, सब कुछ हिल रहा है भाई। बहुत तेज चल रहा है प्लेन, इतना तेज ओए कानों में भी हो रहा है। गाइस जो प्लेन है वो ऐसे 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 कर रहा है। नॉर्मली जो बड़ा प्लेन होता है वो इतना मूवमेंट कभी नहीं लेता। मेरे को तो डर सा लगा एक बार। आवाज आ रही है ना, ये उत्तरी और बहुत तेज हिल रहा है, और पहिए जो है वो निकल चुके हैं मुझे लगता है। पता नहीं कितने बार निकलेंगे। जस्ट थोड़ा सा ऊपर है, मतलब कभी भी जो फ्लाइट है वो लैंड कर सकती है। और ये जो है बहुत तेज स्पीड से नीचे आता है और बहुत तेज स्पीड से ऊपर जाता है। कानों के अंदर जो है ऐसा लगता है इतना तेज। क्या बात है भाई, क्या बात है भाई साहब। आज जो फील आया ना प्राइवेट जेट से उड़ करके पुणे से बॉम्बे आने का, क्या बात है यार। अब जस्ट हम लोग टच डाउन करने वाले हैं। मुझे लगता है 10-20 सेकंड में जो टच डाउन है वो हो जाएगा, यानी कि ज़मीन पर हम लोग टच कर जाएंगे। और गाइस ये गए यहाँ पर सक्सेसफुली। उत्तरी हिल रहा है भाई, भाग रहा है गाड़ी की तरह, जैसे फरारी या लैम्बोर्गिनी भागती है ना, क्योंकि छोटे साइज में वो चीज़ और भी ज़्यादा तेज़ी से जो है देखने को मिलती है। कान जो है वो फिर से वो कान में ऐसा लगता है अपन ने वो कुछ रुई सी डाल दी हो, दर्द सा होने लगता है। सब चिल है, मस्त है भाई साहब। आज जो मज़ा आया वो डेली तो बिल्कुल भी नहीं आता है। मतलब ऐसी चीज़ जो कि हम बचपन से सोचते हैं कि यार कभी चार्टर प्लेन के अंदर जो है ट्रैवल करेंगे, तो वो जो एक्सपीरियंस था वो हमने आपको आज देने की कोशिश करी थी।
अगर हम प्राइवेट प्लेन के अंदर जाते हैं तो उसमें कैसा क्या रहता है, कितना सा प्लेन रहता है, उसके अंदर किस तरीके से टेक ऑफ होता है, लैंडिंग होती है, अंदर कौन, अंदर भाई किसी का कोई डिस्टर्बेंस नहीं है। सबसे अच्छी बात ये है कि यहाँ पर किसी से कोई लेना देना नहीं है। नॉर्मल प्लेन में हज़ार लफड़े हैं, बार बार तो आपकी सीट बेल्ट जो है वो चेक करेंगे, आपको बार बार जो है टोकेंगे कि आप ये मत करो, आप वो मत करो, आप आराम से बैठो, आप शोर मत करो, आप ज़्यादा बातें मत करो, कुछ कुछ होता है। यहाँ पे वो कोई लफड़ा नहीं है, शांति से बस खुद की सेफ्टी का ध्यान रखो, अपनी सीट से मत उठो और जो करना है सो करो, कोई टेंशन नहीं। और उसी बात के जो पैसे होते हैं वो होते हैं यहाँ पे। फिलहाल बॉम्बे एयरपोर्ट पे हम लोग लैंड कर चुके हैं। तो भाई फ़िलहाल जो गेट है वो यहाँ पर खुला जा रहा है और हमको जो है वापस से वो टाइम वेस्टेज यहाँ पर नहीं होगा कि पहले बाकी लोगों को उतरने दो, फिर हम धीरे धीरे आगे जाएंगे, फिर उतरेंगे। यहाँ पर सीधा निकल करके सीधा निकल जाओ भाई, बस इतना ही है। हाँ, अरे यार सर को जाने दो। सर थैंक यू सो मच। वेलकम सर, कैसा रहा? एकदम मज़ेदार था जी, बहुत अच्छा था। तो इसको रखते हैं और अरे यार गाइस मैं निकल गया इसमें से और अब चलते हैं प्लेन से बाहर। हाँ जी, फिलहाल जो प्लेन है वो बॉम्बे में लैंड कर चुका है। अंधेरा हो चुका है, देखो हम लोग दिन में निकले थे लेकिन यहाँ पर फिलहाल जो है अंधेरा हो गया। वहाँ पर देखो एक प्लेन और लैंड कर रहा है। क्या बात है गाइस, हम एक प्राइवेट प्लेन को फ्लाई करके आ चुके हैं। जो प्लेन है वो यही थे लेकिन गाइस अब जो है इससे दूर जाने का मन नहीं कर रहा है, लेकिन जाना पड़ेगा यार। कोई नहीं गाइस, इस वीडियो के लिए जो है लाइक का बटन दबाना जरूर से बनता है। चैनल को सब्सक्राइब कर लो ऐसी और मजेदार वीडियोस के लिए लाइक करना मत भूलना भाई। तो आज के लिए इतना ही, चलो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय, थैंक यू सो मच।